हाँ? अबे ये चिरकुट तो दारू पी रहे हैं यार। अभी चंपा बहन को बताती हूँ। अरे भाई भागो, लगता है मेरी बीबी आ रही है यार। भाई लोग शांत रहना, आ रही है वो। चल सामू, ये तो गया, अपन निकल लेते चुपके से। सालों फंसा के चले गए मुझे। कमीने यहाँ दारू पी रहा था। रुक अभी बताती हूँ तुझे। हाँ? अबे जल्दी भागो भाई, जल्दी आ जाओ, यहाँ छुप जाते हैं। पार्ट 2 के लिए लाइक सब्सक्राइब करो दोस्तों।